हेलो दोस्तों, वी केयर फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास है कोरेक्स डीएक्स सिरप। सबसे पहले जानते हैं इसको कौन सी कंपनी बनाती है। दोस्तों फाइजर कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है। ये एक शेड्यूल जी ड्रग है, यानी बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के इसको लेना मना है, तो हमेशा डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही इसको लें। सबसे पहले बात करते हैं इसके कंटेंट की। इसके अंदर कंटेंट क्या डाला गया है, क्यों इसका यूज़ किया जाता है, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, किन केसेस में इसको नहीं लेना है, इन सभी बातों को हम इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। दोस्तों 100 ml की पैकिंग और 50 ml की पैकिंग में आपको मिलता है 109 रुपये आपको कॉस्ट करता है 100 ml की पैकिंग के लिए। अब बात करते हैं कंटेंट की। इसके अंदर डाला गया है डेक्स्ट्रोमेथोफैन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफिनरामाइन। दोस्तों क्लोरफिनरामाइन एक एंटीहिस्टामिन एंटी एलर्जिक है, यानी जो आपको एलर्जी होती है, सर्दी खांसी जुकाम, आपकी आंखों से पानी आना, उन सभी केसेस में आप इसको दे सकते हैं। क्लोरफिनरामाइन एक तरह से कफ सप्रेसेंट है, यानी कफ को कम करता है। और डेक्स्ट्रोमेथोफैन हाइड्रोब्रोमाइड जो कि कफ सप्रेसेंट है, यानी ये कफ को मिनिमाइज़ करता है, रिड्यूस करता है, उससे रिलीफ देता है आपके ब्रेन पर वर्क करके। यानी आपके ब्रेन को ये मैसेज पहुंचाता है और वहाँ से आपका कफ है, जो खांसी है, उस पर से आपका ध्यान बॉडी का हट जाता है और आपका कफ रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। इस तरह ये बॉडी पर वर्क करता है। दोस्तों इसकी कोरेक्स डीएक्स की खास बात यह है, क्योंकि जो मार्केट में पहले कोरेक्स नाम से ब्रांड आता था उसके अंदर आपको कोडीन देखने को मिलता था, जिसकी वजह से उसको नशीला पदार्थ भी कंसिडर किया जाता था। लेकिन ये अल्कोहल फ्री है और कोडीन फ्री है, इसलिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ना ही ये बैन है और ना ही ये नशीला पदार्थ की तरह काम करता है। ये आपके सोर थ्रोट, यानी अगर आपके गले में टॉन्सिलाइटिस जैसी समस्या है तब भी ये काम करता है, कफ में ये काम करता है, कोल्ड में भी आप इसको ले सकते हैं, और रनिंग नोज में आप इसको ले सकते हैं, आपकी नाक वगैरह बह रही है, क्योंकि इसके अंदर क्लोरफिनरामाइन है। 109 रुपये इसको आपके लेने के लिए कॉस्ट करना पड़ता है। अब बात करते हैं साइड इफेक्ट की, कि इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों इसको लेने के बाद आपको नींद की थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो सकती है, स्लीपलेसनेस हो सकता है, आपका स्टमक थोड़ा सा खराब हो सकता है, लेकिन ये किसी किसी केस में होता है। अब बात करते हैं किन केसेस में इसका ध्यान बिल्कुल आपको ज़रूरी रखना है। इसके बारे में कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बता दें, अल्कोहल के साथ इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, और अल्कोहल के साथ किसी भी ड्रग का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान क्या ये सेफ़ है या नहीं है। तो प्रेगनेंसी के दौरान आप इसका इस्तेमाल ना करें, अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही इसका इस्तेमाल करें। ब्रेस्ट फीडिंग स्तनपान के दौरान आप इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं लीवर और किडनी डिजीज़ में कितना सेफ़ है। तो किडनी डिजीज़ में आप इसको ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको लीवर डिजीज़ या किसी तरह की कोई भी लीवर से रिलेटेड परेशानी है तो आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। यह आपके लीवर पर ज़्यादा प्रेस करेगा और आपके लीवर को ज़्यादा ये टेंशन क्रिएट कर सकता है, तो आप लीवर जैसी समस्या में इसका इस्तेमाल ना करें। अब बात करते हैं, इसको लेते समय आप मशीनरी वर्क या ड्राइविंग कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि इसको लेने के बाद आपको नींद आने जैसी समस्या हो सकती है, नींद ना आने जैसी समस्या हो सकती है, अनकॉन्शियस सी सिचुएशन आपके साथ हो सकती है। तो कोरेक्स डीएक्स का आप लेने के बाद कोई भी मशीनरी वर्क बिल्कुल भी ना करें। तो ये है कोरेक्स डीएक्स के बारे में मेरा रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में बताएं, और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।